देखो आज मैं अपने प्राइवेट हेलीकॉप्टर से बाहर घूमने के लिए आया हुआ था, लेकिन अचानक से मौसम खराब हो जाता है और तभी अचानक से हवा से गेट खुल जाता है और अरे यार हड्डियां टूट गई मेरी। और तभी मेरा हेलीकॉप्टर नीचे गिर जाता है और जब मैं इसे स्टार्ट करने की कोशिश करता हूँ तब ये नहीं होता है, यानी कि खराब हो गया यार। उसके बाद मैं नीचे उतरकर ठीक करने लगता हूँ, लेकिन ये क्या भाई, ये तो जंगली कुत्ते हैं। और किसी तरह मैं वहाँ से अपनी जान बचाकर भागने लगता हूँ और थोड़ी दूर आया ही था और पीछे देखता हूँ ये क्या भाई, इतना खतरनाक डायनासोर भी आज के समय में। और फिर से मुझे वहाँ से भागना पड़ता है, लेकिन मैं अपना हथियार उठा लेता हूँ और आखिरकार उस डायनासोर को मार देता हूँ। और जब मैं उसके पास आता हूँ भाई इसके मुंह में कुछ है लगता है, चलो चलते हैं। अरे यार ये कहाँ गया और ये अब कौन आ गया भाई, इससे कैसे निकलो तुम लोग कमेंट करके बताओ और हाँ लाइक सब्सक्राइब कर देना।